फिर वह खड़ा होकर अपनी प्रेमिका का हाथ पकड़ता है और बोलता है चलो चलते हैं। दोनों वहाँ से चले जाते हैं। गुलदस्ता लड़की के हाथ से गिर जाता है। वो धीरे धीरे पीछे मुड़ती है, खाली नजरों से देखती है और फिर आंसू पोंछते हुए घर चली जाती है। घर पहुंचकर लड़की कमरे के कोने में बैठ जाती है। वो उसके दिए हुए रिंग बॉक्स को खोलती है और रिंग को देखते हुए फूट फूट कर रो पड़ती है। सीने पर हाथ रखकर कहती है क्यों किया ऐसा मेरे साथ। अगले दिन वह डॉक्टर के पास चेकअप के लिए जाती है। डॉक्टर रिपोर्ट देखकर चौंक जाता है और कहता है कांग्रेचुलेशंस, आप प्रेग्नेंट हैं लड़की की। आंखों से एक आंसू टपकता है। वो हल्की मुस्कान के साथ बोलती है ठीक है और फिर चुपचाप वहाँ से चली जाती है, जैसे उसकी सारी दुनिया उसी पल रुक गई हो।